नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर स्वामी एक बार फिर आपके सामने हूँ एक नई रोचक और स्वास्थ्यप्रद जानकारी लेकर के। दोस्तों, मेरा वादा है कि मेरा हर वीडियो आपको आपके स्वास्थ्य के विषय में एक नई और अच्छी जानकारी दे करके जाएगा। इसी सिलसिले में आज हम बात करने जा रहे हैं खांसी के ऊपर। दोस्तों, ऐसे लोग जिनको अक्सर खांसी रहती है या खांसी बहुत पुरानी हो चुकी है और बहुत बार बार अलग अलग जगह से दवा लेने के बावजूद भी खांसी में फ़ायदा नहीं मिल रहा है, तो ऐसे लोगों से मैं निवेदन करूंगा कि प्लीज़ मेरे वीडियो को एंड तक देखें और ये उपाय ज़रूर करें। ये उपाय जो अंग्रेजी दवा होती है उसमें डॉक्टर जब सारी दवाएं फेल हो जाती है तो स्टेरॉइड देते हैं। स्टेरॉइड दवा जो होती है ये वो दवाएं होती है कि जब कोई भी दवा काम नहीं करती है तब स्टेरॉइड देते हैं जो इसको स्टेबल करती है। अंग्रेजी दवा के बारे में मैं आपको बता दूं, अंग्रेजी दवा सिर्फ स्थिति को स्थिर करती है या उसमें थोड़ा हमें टाइमली रिलैक्स कर सकती है, बाकी बीमारी को कभी भी जड़ से ख़त्म नहीं कर सकती। चाहे आप संसार की कोई सी भी बीमारी उठा करके देख लो, ना ही अंग्रेजी डॉक्टर आपको कभी भी ये बताएगा कि लगभग इतने दिन में आपकी बीमारी जो है ठीक हो जाएगी। और अगर किसी को बताया है तो पक्का उसको 100 में से एक केस होगा जिसको लकीली आराम मिल गया, नहीं तो उसको आराम नहीं मिलता है। अगर आपको पूरी तरह से आराम चाहिए तो आप होम्योपैथी दवाओं का सेवन करें, आयुर्वेदिक दवाएं सेवन करें या मेरे जैसे किसी भी नेचुरोपैथी के डॉक्टर से संपर्क करें जहां की बीमारियों का पूरी तरह से इलाज संभव है। तो दोस्तों, मैं आज बात करने जा रहा हूँ कि खांसी के बारे में। तो इसके लिए हमें चाहिए होता है 1 कप बनी हुई फीकी और काली कॉफ़ी। कॉफ़ी जो हम लेंगे उसके अंदर ना तो कोई चीनी डालेंगे ना ही हम दूध डालेंगे। कॉफ़ी की मात्रा 1 कप में हम जितनी कॉफ़ी डालते हैं उतनी ही डालेंगे। उसके अंदर 2 चम्मच हमको डालना है शहद। अगर शुद्ध मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप किसी भी ब्रांडेड कंपनी का काम में ले सकते हैं। और इसी के अंदर हमको डालना है दालचीनी 1 चुटकी पाउडर, या स्वाद के अनुसार इसको घटा या बढ़ा सकते हैं। इन तीनों को मिला करके और हमें रोज़ाना सुबह शाम लेना है। दोस्तों, मैं आपसे वादा करता हूं कि पहले ही खुराक के अंदर या पहले ही दिन से मरीज़ को काफ़ी अच्छा आराम मिलना चालू हो जाएगा। ये जो कॉफ़ी बनेगी, इस कॉफ़ी को हमको धीरे धीरे करके सिप करके पीना है, एकदम गर्म पीना है और सिप करके धीरे धीरे पीना है। तो आप ये देखो, आपके गले में किसी भी तरीके की कफ से या और किसी भी कारण से जो रुकावट है वो दूर होती हुई चली जाएगी। तो मिलते हैं आगे फिर किसी अच्छे वीडियो में, एक स्वास्थ्यप्रद वीडियो में। तब तक अपने दोस्त डॉक्टर स्वामी को इजाज़त दें। थैंक यू।